नमस्कार, मैं नवल किशोर न्यूरोथेरेपिस्ट। न्यूरोथेरेपी में हमारी नई रिसर्च कहती है कि अगर किसी को कानों में घंटी की आवाज आती है, सीटी की आवाज आती है, किसी चीज के घसीटने की आवाज आती है, या झींगुर की आवाज आती है, या शंख के बजने की आवाज आती है, तो आप इस टेक्निक का इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी तक मेरा जो अनुभव है ये बहुत अच्छा है कि जब हम लेफ्ट कान के नीचे 34 बार 34 1 2 3 4 5 6 ऐसे कर कर 34 बार आप ऊपर से नीचे रब करते हैं और फिर तुरंत राइट में करते हैं, तुरंत राइट में करते हैं, तुरंत राइट में आप 34 बार ऊपर से नीचे रब करते हैं। तो ये आपका टेक्निक है आपके कानों की इंटरनल स्वेलिंग को दूर करने का। ये समस्या हो सकती है टेनिटस की, और टेनिटस में 17 मेडुला यानी कि 17 मेडुला हम 3 बार देते हैं, एक एक मिनट के गैप में देते हैं। 17 मेडुला आपकी कानों की इंटरनल इन्फ्लामेशन को दूर करेगा और कानों में जो सीटी बज रही है, घंटी बज रही है, इसमें आपको राहत मिलेगी। ये 3 बार करना है, एक एक मिनट के गैप में करना है। 33 नहीं होना चाहिए, 35 नहीं होना चाहिए, 34 का मतलब 34 ही होना चाहिए। इसके बाद आपने कानों के पास में यहां पर दोनों तरफ से क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज, यहां जहां कान खत्म होते हैं क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज करना है। ये लास्ट में करना है, सुबह दोपहर शाम करना है। 5 दिन लगातार करें और उसका फीडबैक हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। कानों से संबंधित अन्य कोई और समस्या है तो नजदीकी न्यूरोथेरेपी से मिलें, हमारे साथ भी जुड़कर अपनी इस समस्या का जड़ से समाधान पा सकते हैं। उसके लिए नीचे दिए गए इस नंबर पर कॉल कर कर, एसएमएस कर कर या व्हाट्सएप कर कर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।